डॉक्टर कह रहा था हेयरिंग टेस्ट करना है। आ ये चलती है हेयरिंग। हेयरिंग तुम्हारी सही है, देखा, आंखें खोल रहा है ना। यार ये क्या सोच रहा है यार। इसने हमें पूरी रात जगाना है। आ शाबाश, उठ जा ना सो, तेनू पता है कि तू फसिया है इस टाइम, तो फिर क्यों सोना है। ओए